ये भाई की शादी बहुत टाइम से हो नहीं पा रही है, परेशान है बहुत। अब इससे कोई आई लव यू नहीं बोल रहा। आई लव यू बोला किसी ने आपको? जय श्री कृष्णा नहीं। देखो अब बताएं वो लड़कियां कहाँ गई जो आई लव यू बोलती हैं सब? इसको बोले बेचारे को। कुछ है, काम धाम करते हो? हाँ गुरुजी। क्या बिल्डर हूँ गुरुजी। अच्छा, कितने रुपया आपके पास? काफी है, कितना? 20-22 करोड़ है? फिर आपको आई लव यू मिलना शुरू हो जाएगा। कितने साल के हो गए? 31। 31। अब देखना आप आई लव यू की ढेर लग जाएगा। अच्छा। जय श्री कृष्ण, राधे राधे। बस अब आपकी बल्ले बल्ले है।